हेलो एंड गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एमपी अड्डा। गाइस, इस वीडियो में आप देख पा रहे हैं कि पैकेज एसी है इन्वर्टर 10 टन का, और इसमें एक नया फंक्शन दिया है कि डायरेक्ट इस पीसीबी के थ्रू हम ब्लोअर मोटर के आरपीएम को हम कंट्रोल कर सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये पहला वाला, इसमें आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे 5 जो दिया हुआ है वो हाई स्पीड है, यानी 5000 आरपीएम जो है इसका हाई स्पीड है। तो अगर इसको हमको अगर कम करना है तो पहले वाले बटन को हम प्रेस होल्ड करके रखेंगे, उसके बाद ऑप्शन आ जाएगा कम ज़्यादा करने का, तो प्लस माइनस कर सकते हैं। दूसरा और तीसरा वाला बटन जो है वो प्लस माइनस का है, इसके ज़रिए हम लोग आरपीएम को प्लस यानी बढ़ा सकते हैं या माइनस कर सकते हैं गाइस।